एक घना हरा भरा जंगल था, जहां सुबह की पहली किरणें पत्तों के बीच से छनकर जमीन पर सुनहरी चादर बिछा देती थीं। उसी जंगल में एक खूबसूरत तितली रहती थी। उसका नाम था रंगीली। रंगीली बाकी तितलियों से थोड़ी अलग थी। उसके पंखों पर इंद्रधनुष के सारे रंग चमकते थे, नीला, गुलाबी, नारंगी, बैंगनी, जैसे कोई कलाकार ने उसे प्यार से सजाया हो। लेकिन रंगीली की सबसे खास बात थी उसका नृत्य। जब भी वह उड़ती, ऐसा लगता जैसे वह हवा में नाच रही हो। रंगीली का सपना। रंगीली का एक सपना था। वह चाहती थी कि पूरा जंगल उसके नृत्य को देखे और खुश हो जाए। लेकिन जंगल के बड़े बड़े जानवर उसे गंभीरता से नहीं लेते थे। एक दिन, जब रंगीली फूलों के बीच नाच रही थी, पास ही बैठे एक बूढ़े हाथी ने कहा, तुम इतनी छोटी हो, तुम्हारा नाच कोई क्यों देखेगा? रंगीली को थोड़ा दुख हुआ, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने सोचा, एक दिन मैं सबको दिखाऊंगी कि छोटे भी कुछ बड़ा कर सकते हैं। जंगल में संकट। कुछ दिनों बाद जंगल में एक समस्या आ गई। लगातार बारिश के कारण सूरज कई दिनों तक दिखाई नहीं दिया। फूल मुरझाने लगे, पक्षी उदास हो गए और पूरे जंगल में अजीब सा सन्नाटा छा गया। सबको ऐसा लगने लगा जैसे खुशियां कहीं खो गई हों। रंगीली का फैसला। रंगीली ने यह सब देखा और सोचा, अगर सूरज नहीं आ रहा तो क्या हुआ? मैं अपने रंगों और नृत्य से इस जंगल में खुशियां वापस ला सकती हूँ। वह एक एक पेड़, एक एक फूल और हर जानवर के पास गई। उसने अपने पंख फैलाए और धीरे धीरे नाचना शुरू किया। उसका नृत्य इतना सुंदर था कि पक्षियों ने फिर से गाना शुरू कर दिया। फूल धीरे धीरे खिलने लगे और जानवरों के चेहरे पर मुस्कान लौट आई। जादू सा असर। जैसे जैसे रंगीली नाचती गई, उसके पंखों से रंगों की हल्की चमक पूरे जंगल में फैलने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे छोटे छोटे इंद्रधनुष हवा में तैर रहे हों। उसी समय बादल भी धीरे धीरे छंटने लगे और सूरज की किरणें फिर से जंगल में उतर आईं। सबने आश्चर्य से देखा, जंगल फिर से जीवंत हो गया था। हाथी की सीख। वही बूढ़ा हाथी, जिसने पहले रंगीली को कम समझा था, उसके पास आया और बोला, मुझे माफ कर दो, रंगीली। मैंने तुम्हें छोटा समझकर गलती की। आज तुमने पूरे जंगल को खुश कर दिया। रंगीली मुस्कुराई और बोली, कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता, बस हर किसी के अंदर एक खासियत होती है। कहानी की सीख। उस दिन के बाद से जंगल में जब भी कोई उदास होता, रंगीली का नृत्य उसे खुश कर देता। और सबने यह सीख लिया, कभी भी खुद को छोटा मत समझो, क्योंकि आपकी एक छोटी सी खूबी भी दुनिया बदल सकती है।